صلاة الخارجة محمد الوسيلة والفضيلة والاسم الخير محمد الذي يعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. دوستو، بزرگوں اور بھائیوں، آج بتاریخ 13 جمادی الاول 1443 ہجری مطابق 17 دسمبر 2021 عیسوی کے اس خطبہ جمعہ میں جس موضوع پر آپ حضرات کی خدمت میں کچھ گزارشات لے کر آیا ہوں، وہ بڑا ہی اہم اور بنیادی موضوع ہے جس کا نام ہم نے رکھا ہے توحید ہی پہلے کیوں، توحید ہی پہلے کیوں. آج کی گفتگو اسی پہ ہوگی. یہ ایک بڑا ہی عظیم مسئلہ ہے، بلکہ یوں کہہ لیں کہ یہ اسلام اور کفر کے درمیان ایک حد فاصل ہے توحید. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی کی بنیاد پر اپنے بندوں میں فرق کیا ہے، یہ مومن ہے یہ کافر ہے. یہ توحید یہ وہ کلمہ ہے جس سے کفر اور اسلام الگ الگ ہوتے ہیں. اللہ اپنے بندوں میں فرق کرتا ہے، مومنوں کو ایک الگ کٹیگری اور کافروں کو. یہ وہ کلمہ ہے جو بندے بندے میں فرق کرتا ہے، فرق کرتا ہے، ڈیوائیڈ کرتا ہے. اور یہ وہ کلمہ ہے جس کے لیے اللہ نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا ہے، اسی کلمے، اسی کلمے کو قائم کرنے کے لیے، اپنے دلوں کے اندر بسانے کے لیے، اپنے عمل کا زیور بنانے کے لیے. آج جس یہ موضوع میں نے منتخب کیوں کیا، اس کا سبب کیا، اس کی وجہ کیا، بہت آسان سی بات ہے. بڑی تکلیف ہوئی، کتنے دنوں سے ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ اسلام پھیل رہا، اسلام کی دعوت عام ہو رہی ہے، اسلام کی جدھر دیکھو تبلیغ ہو رہی ہے، لیکن وہی کہ کسی شاعر نے کہا کہ کہاں تو بات کر رہا تھا کھیلنے کی آگ سے، کہاں تو بات کر رہا تھا کھیلنے کی آگ سے، ذرا سی دھوپ کیا لگی کہ موم سا پگھل گیا. کہاں تو توحید کی بات، اسلام کی بات، دعوت کی بات، تبلیغ کی بات، اور کہاں توحید کا ذرا سا جھٹکا لگا، اور توحید کے میدان میں جب آزمائش کی گئی تو سارے کا سارا کھل کے کچا چٹھا باہر آ گیا. مملکت سعودی عربیہ نے اپنے ملک کے اندر اسلامی سینٹرز قائم ہیں، وزارت شؤون اسلامیہ، اسلامک منسٹری قائم ہے،
उलमा हैं, मशायख हैं, दावत और तबलीग का काम हम भी करते हैं, हम दावत से मना नहीं करते, तबलीग से मना नहीं करते। 30 बरस से इस मिंबरे रसूल से आवाज दे रहा हूं मैं, ईद के खुतबे भी होते हैं, बकरीद के भी खुतबे होते हैं, पूरे मुल्क में दावत और तबलीग में दावती सेंटर्स कायम है। किसके तहत? वजारत शऊन इस्लामिया के तहत। हर एक की मिनिस्ट्री है, बलदिया की मिनिस्ट्री है, इक्तसादियात की मिनिस्ट्री है, सियासियात की मिनिस्ट्री, वजारत शऊन इस्लामिया कायम है, मजहबी उमूर उसकी मिनिस्ट्री है। हम जो काम करते हैं हमारे पास लाइसेंस है, हमारे पास मिनिस्ट्री की इजाजत से हम खड़े होकर के यहां आपके सामने दावत और तबलीग का काम करते हैं। बगैर इजाजत सऊदी अरब में कोई काम कर सकता? आपको तबलीग करनी है, आपको दावत का शौक है, आइए दावत सेंटर्स में आइए, मजहबी उमूर जो वहां की मिनिस्ट्री है उससे इजाजत लीजिए, पूरा काम कीजिए। ये यहूदो नसारा की तरह छुप छुप कर, छुप छुप कर गली में, कूचों में, इधर में उधर में लोगों को दावत और तबलीग के नाम पर जमा करने का मतलब क्या है? क्या मतलब? इसका मतलब यह है कि चोर है, चोर है। और फिर यहां मुसलमानों का अमीर है, अमीरुल मोमिनीन है, हुकूमत कायम है, उसके हाथों पर सारे सऊदी या जो कुछ भी यहां लोग आते हैं गोया कि एक तरह से बयत करते, हुकूमत कायम है, इस्लामी हुकूमत कायम है। यहां एक मुसलमानों की जमात ऑलरेडी मौजूद है, नहीं अनिल मुनकर अमर बिन मारूफ का शोबा कायम है, दावतो इरशाद का शोबा कायम है, उसकी बाकायदे सरपरस्ती होती है, पैसे लगते हैं, उसके ऊपर खर्च किया जाता है, उसका बजट होता है। आप अपने घर में एक सिस्टम चला रहे हो, मैं आपके घर में दाखिल होकर के चोरी छुपे उस सिस्टम को, आपकी बहन को, बेटियों को, आपकी इज्जत को, आपकी आबरू को, उससे मैं खिलवाड़ करूं, आप मुझे माफ करोगे? बोलो, माफ करोगे आप मुझे? अगर जीत नहीं सकते तो पुलिस को बुला करके हथकड़ियां लगवा के घसीट के बाहर करवाएंगे कि ये चोर हमारे घर में घुसा है। सऊदी अरब ने पूरा एक महाज कायम, दावत और तबलीग का यूनिवर्सिटीज कायम है, जामिया इस्लामिया मदीना मुरव, 118-120 ममालिक के तलबा पढ़ते हैं, हम जैसे फकीर पढ़ पढ़ के वहां से निकले। अकीदे तौहीद इस मुल्क की असास है, बुनियाद है। यहां किसी सबसे सौदा हो सकता है, किसी भी चीज से सौदा हो सकता है, लेकिन अकीदे तौहीद से सौदा ये मुल्क नहीं कर सकता कुछ भी। अपनों को इसने पकड़ के जरा भी कहीं इन्हराफ हुआ तो गिरफ्तार किया, पकड़ के उनको उनकी तंबीह की। अब ये अजमी गूंगे इधर से उधर से यहां आके चोरी छिपे, किसको तुम तबलीग करो भाई? ऑलरेडी मौजूद है दावती शोभा, मौजूद है शहर शहर में, मकातिब जालियात मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। किसी को कोई मसला पूछ रहा हो, सवाल पूछ रहा हो, उलमा मौजूद हैं, मशायख मौजूद हैं, बजाय इसके चुपके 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 चुपके। तो पता क्या चला? आज एक हंगामे महशर बपा है पूरी दुनिया में, और लोग इस कदर फेसबुक के ऊपर, व्हाट्सएप पर गाली गलूज ये वो बक रहे हैं। हमने कहा ये सारा शैतान निखर के आ गया। सऊदी अरब ने एक वजारत शऊनुल इस्लामिया ने डॉक्टर माअलिल वजीर अब्दुल लतीफ आलू शेख हफिज़हुल्लाह ने और यहां के किबार मशायख उलमा ने एक पाबंदी क्या लगा दी कि यहां पे किसी को भी छुप छुपा के दावत और तबलीग करने की इजाजत नहीं है, बल्कि ऐसी दावतें बंद कर दी जाएं, क्योंकि ये सूफियों की ये मुशरिकाना दावत है, बिदतियाना दावत है, इस दावत के अंदर कुफ्र मौजूद है, शिर्क मौजूद है, इनके अकीदे गलत हैं, सूफी अकीदे हैं, नक्शबंदी, चहरवर्दी, कादरी, शिस्ती, पता नहीं क्या क्या, इसलिए ये दावत यहां नहीं दी जाए। जनाबे अली जिसको देखो, अवाम भी, उलमा अपने आप को कहने वाले, वो भी निखर के सामने आ गए कि ये शेर की खालों में ये गीदड़ और भेड़िए बैठे हुए, मौलवी हैं ये, जिन्हें खुद तौहीद का पता नहीं, सुन्नत का पता नहीं। इससे मैं बड़ा अजीब गरीब, मुझे तकलीफ ये हुई, और जो भी सुनता है वो भी उसको तकलीफ होती कि यार तौहीद का कोई काम ही नहीं हो रहा है। गोया एक तरह से दावत दावत तबलीग तबलीग तौहीद का है, अकीदे भ्रष्ट हैं, खराब हैं। क्या क्या इसलाह हो रही है मुझे बताइए। लेकिन बहरहाल वह कलीलुम मिन इबाद ये शुक्र, अल्लाह ने फरमाया कि मेरे बहुत ही कम बंदे हैं जो शुक्रगुजार होंगे। मैंने इस मौजू को इसलिए मुंतखब किया है कि बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं,
एक साहब ने मुझे ऑडियो भेजी कि वो साल 100 साल से जमात कायम है हिंदुस्तान के अंदर, ये कर रही है वो कर रही है, मिटना होता तो 10 बरस में मिट जाते, ये हो जाता, इतनी बड़ी जमात पूरी दुनिया में, अमेरिका में, यूरोप में, पूरी दुनिया में फैली हुई है, तो आप उसे कैसे बैंड कर सकते हैं, उसकी दुश्मनी बड़ी महंगी पड़ेगी, ये होगा वो होगा, तुम वो अल्लाह वाले हैं, फलाने वाले हैं, ढकाने वाले हैं, पता नहीं क्या क्या बकरे बहुत ज्यादा तादाद में है, बहुत ज्यादा पुराने। मैंने कहा कि पुराने की अगर बात है तो राफजी इनसे भी पुराने, शीए बोलो अजान देते कि नहीं देते, नमाज पढ़ते कि नहीं पढ़ते, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ते कि नहीं पढ़ते, पुराने की बात है तो शीए बहुत बहुत पुराने। अल्लामा सनाउल्लाह अमरसरी रहमतुल्लाह अलैह, एक मुनाजरा हुआ कश्मीर के अंदर उनके जमाने में, मुनाजरा क्या था, शिया और अहले हदीस में मुनाजरा था, सुन्नी में, शिया कहते थे हम पुराने, सुन्नी नए हैं, सुन्नी कहते थे हम पुराने तुम नए। अब उसका कोई कुरानी हदीसी जवाब नहीं है, टेट फाट टेट जैसो को तैसा। अल्लामा सनाउल्लाह अमरसरी देर से गए मुनाजरे के स्टेज पर, बड़ा चिल्ला रहा था वो शिया मौलवी, और गए भी देर से तो जूता अपने बगल में लेके गए, जब जूता अपने बगल में देखे तो शिया ने देखा तो बड़ा और बमकने लगा, कहने लगा ये तो तुम्हारा मौलवी, ये तो बावला है, पागल है, ये क्या मुनाजरा करेगा, इसको तो जूता रखने की तमीज नहीं है, जूता नीचे उतारना चाहिए, ये बगल में लेके आ गया। तो अल्लामा सनाउल्लाह अमरसरी रहमतुल्लाह अलैह, शेर पंजाब जिनको कहा जाता था, अल्लाह अकबर, अल्लाह उनको गरीक रहमत फरमाए, डिवाइड में उनके मकतबा जला दिया गया, उनके बच्चों को शहीद कर दिया गया, और कैसे कैसे वो खैर पहुंचे। अल्लामा सनाउल्लाह अमरसरी रहमतुल्लाह अलैह माइक पे गए और उन्होंने कहा कि भाइयों बात ये नहीं है, मैं बावला नहीं हूं, पागल नहीं, मैं मुनाजरे के लिए आया हूं, जूता मैंने इसलिए बगल में रखा है कि मैंने पढ़ा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो शिये रहते थे वो मस्जिदों से जूते चोरी कर लिया करते थे, इसलिए मैं जूता बगल में लेके आया। अब उस पर शिया बड़ा तलमला गया, उसको घर ये देखो इतना बड़ा झूठ, नबी के जमाने में शिये कब थे जो जूते चोरी करते थे। तो अल्लामा सनाउल्लाह अमरसरी ने कहा तो मुनाजरा ही खत्म है, कौन पुराना कौन नया, बात तो इसी पर खत्म हो गई ना, मुनाजरा ही खत्म है, इसका मतलब यह है कि नबी के जमाने में तुम नहीं थे तो अब कहां से आ गए। तो भैया नए पुराने से कुछ नहीं होता कि नया कौन है पुराना कौन है, ऐसे कहो तो हमारे यहां जो भारत के अंदर कुफार हैं, कुछ फिरका परस्त दहशतगर्द, वो तो कहते हैं हम 4000 बरस पहले इस्लाम से हैं, 5000 बरस पहले हमारा दीन है इस्लाम से, इस्लाम को तो 1400 बरस हुआ, तो इसका मतलब वो सही कह रहे, हम मान लें कि तुम पुराने हो तो सही हो, ऐसी बात तो नहीं है, हर पुराना अच्छा और सही। तो ये ना कहो कि 100 बरस पुराने हैं तो 100 बरस से पुराने उनसे पुराने राफजी और शिये हैं, उनका तो मुल्क भी है और इनसे भी पुराने, तबलीगियों से भी पुराने कादियानी है, कादियानी बन जाओ, वो भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ते हैं, बरेलवी भी हैं वो भी बन जाओ, ये सब नहीं चलता इस्लाम के अंदर, ये सब नहीं चलता, ये बात समझो जरा, इस्लाम के अंदर ये सब ढोंकलेबाजियां नहीं चलती, इस्लाम के अंदर साफ सुथरी चीज है क्या, कुरान और सुन्नत। तर ये है इम्तिहान किस पर होगा, तरक तौफीकुम अमरेन लन तज़िल्लू मा तमसकतुम बिहिमा किताब अल्लाह व सुन्नती, दो चीजें मैं तुम्हारे दरमियान छोड़े जा रहा हूं, जब तक इन दोनों चीजों को मजबूती से पकड़े रहोगे कभी भी गुमराह नहीं हो सकते, एक है किताब अल्लाह और दूसरे है सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जब हम तो बात समझ में आ रही, इसीलिए मैंने इस मौजू को मुंतखब किया कि नमाज हो कि रोजे हो, मैंने एक तकरीर में भी कहा करता हूं, मैं आप सब गवाह हैं इस बात के कि मैं ये कहता हूं कि सबसे पहले अकीदे तौहीद सही करो, अकीदा सही होगा तो नमाज रोजे हज ज़कात सदकात खैरात तुम सच्चे तकवा तुम्हारा सब कुछ दाढ़ी मोज कुर्ता पजामा सब अल्लाह ताला के यहां देखा जाएगा, बाद में सबसे पहले तुम्हारा क्या देखा जाएगा, ईमान देखा जाएगा, अकीदा, ये सबसे पहले है। तुम्हारी दाढ़ी कितने फिट की है, तुम्हारा पजामा कितने इंच ऊंचा है, तुम्हारी मोछें कितनी छिली हुई या मुड़ी हुई या कटी हुई, तुम्हारे नमाज के घट्टे कितने बड़े लगे हुए हैं, तुम कितना सदका देते हो, कितने सखावत करते हो, कितना सब कुछ करते हो, ये सब बाद में देखा जाएगा। ये सब क्या बाद में, इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम वला इला अमवालिकुम बल यंजुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला है।
सबसे पहले अल्लाह तुम्हारे दिलों को देखता है, दिलों, तुम्हारा दिल दुरुस्त होगा, ईमान सही होगा, तो फिर बाद में दूसरी चीजों की बारी आएगी। कब्र के अंदर भी तुमसे नमाज नहीं पूछी जाएगी, रोजा सदका नहीं पूछा जाएगा। तीन सवालात होंगे, मन रब का, तेरा रब क्या है, कौन है, मा दीनों का, तेरा दीन क्या है, मन नबियों का, तेरे नबी कौन है, अकीदा क्या पूछा जाएगा। वहां पास फिर अगला मरहला है, वहां फेल तो सब कुछ फेल, ना नमाज रोजा सब कुछ मुंह पे मार दिया। इसलिए अकीदा सबसे पहले, अकीदा मबलकत सऊदी अरबिया का यही जुर्म है, यही गुनाह है। मासियत गुनाह से कोई पाक साफ नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लो बनी आदम खत्ता, कुल्लो बनी आदम खत्ता, बनी आदम, आदम की हर औलाद गलती करने वाली है। वखैरुल खत्ताईन अत्तवाबून, सब, लेकिन सबसे बेहतरीन गलती करने वाला वो है जो अपने खताओं से, गलतियों से तौबा करे। गलती तो सबसे होती है सिवाय अंबिया और रसूल की, पाक तो कोई भी नहीं, पाक तो कोई भी नहीं। नबी सासम के जमाने में एक सहाबी दौड़े दौड़े आए, कहने लगे अल्लाह के नबी, सहाबी है, मस्जिद नबवी है, मदीना है, अल्लाह के नबी मेरा इंसाफ कीजिए। कहने क्या हो, मैंने, कहने लगे मैंने अभी अपनी बीवी पर एक मर्द को सवार देखा है घर में, जिना कर रही है मेरी बीवी और एक मर्द, मैं लकड़ी काट के लाया, घर पर पहुंचा तो जिना हो रहा था। आप क्या कहोगे, नबी सासम अपनी दावत में फेल थे, बोलो क्या कहो गया, जुर्म कब नहीं हुआ है, कहां नहीं हुआ है, होता है, इंसान है। लेकिन एक सहाबी रसूल आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, कहने लगे अल्लाह के नबी मुझसे तहिर नहीं, मुझे पाक कीजिए। कहने लगे क्या हुआ, कहने लगे मैं खजूरों की दुकान है, मैं, मेरी, मेरे पास एक खातून खजूर लेने के लिए आई और मेरा दिल उनके ऊपर आ गया, मैंने कहा कि अच्छी खजूरें कमरे के अंदर हैं, मैं उनको कमरे के अंदर, वो चली आई, मैंने उनको पकड़ के बोसा ले लिया, मुझसे गलती हो गई, मेरा ईमान बेदार, मैं आया हूं, मुझे माफ कर दीजिए, मुझे पाक कर दीजिए। अल्लाह के नबी खामोश रहे। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जोहर की पढ़ी, असर की, और उसके बाद आप पर वो कैफियत तारीफ जो वही की तारीफ होती है, और बाद में आपने बुलाया, कहा कहां है, बुलाओ उस आदमी को, उसने आया, कहने अल्लाह के नबी हाजिर, मुझे पाक कर दो, मुझसे गलती हो गई। अल्लाह के नबी ने कहा, अल्लाह ने आयत करीमा नाज़िल फरमाई है, तुमने मेरे साथ जोहर की असर की नमाज पढ़ी, जिनका हाँ हमने आपके पीछे पढ़ी। आपने फरमाया इन्नल हसनात युज़हिबुन सय्यिआत, अल्लाह ने फरमाया नेकियां बुराइयों को दूर कर देती हैं, खत्म कर देती हैं। सहाबा ने कहा अलहाज़ा रसूल, या रसूल, क्या ये हुक्म इसी के लिए? आपने फरमाया क़यामत तक आने वाली मेरी हर उम्मत के लिए। बात समझ में आई। और उसी नबी ने कहा अला उनब्बिउकुम बिअकबरिल कबाइर, बड़े गुनाहों में जो सबसे बड़ा गुनाह है, क्या मैं तुम्हें उसके बारे में ना बतलाऊं? क़ालू बला या रसूल अल्लाह। साहबा ने कहा क्यों नहीं अल्लाह के नबी? قال الاشراك بالله, शिर्क बिल्लाह जो है ये सबसे बड़ा गुनाह है। अल्लाह के साथ उसकी तौहीद में, उसकी उलूहियत में, इबादत में, उसकी रबूबियत में, खालिकियत, मालिकियत, हाकिमियत, इन सब में, इसी तरह से उसके अस्मा और सिफात में किसी को शरीक करना, ये शिर्क कहलाता है। और शिर्क का इतना साझीदारी करवाना, पार्टनर बनाना अल्लाह ताला, चाहे आप करो ना करो, लेकिन अगर अकीदा रखते हो, अल्लाह आलिमुल गैब है, अल्लाह ही हय्युन ला यमूत है, लेकिन तुमने अकीदा रखा फलाने भी हय्युन ला यमूत है, फलाने भी जिंदा है, फलाने भी जिंदा है, चाहे वो नबी हो, चाहे वो रसूल हो, उन चाहे बुजुर्ग हो, चाहे कोई भी हो, जिनके बारे में तुमने अकीदा सिर्फ रखा कि जनाब अली ये भी जिंदा है, ये मरे कहां है, ये तो जिंदा है, ये अल्लाह तबारक व तआला के साथ शिर्क करना। आलिमुल गैब व शहादा अल्लाह है, दिलों के भेदों की मारिफत अल्लाह को है, लेकिन तुमने किसी बुजुर्ग के बारे में कहा, लिखा, यह अकीदा रखा, यह शिर्क बिल्लाह है। बोलो है कि नहीं है? उसके बाद भी ये पूरे गंदगियां तबलीगी जमात में मौजूद हैं, माजरत के साथ, माजरत के साथ फजाइले जिक्र उठा लीजिए, फजाइले आमाल उठा लीजिए, फजाइले दरूद उठा लीजिए, फजाइले हज उठा लीजिए, फजाइले सदका उठा लीजिए, मिंबर रसूल है, झूठ बोलने वाले पर अल्लाह की लानत हो। सब कहो आमीन, बोलो आमीन। डंके की चोट पे बात, बदअकीदगी का जब पारा, जब मसला आया है, तो ये बात वाज़ह होनी चाहिए, ओपन होनी चाहिए कि बदअकीदगी, तौबा करो,
एहसान मानो ममलकत सऊदी अरबिया का, एहसान मानो उन उलमा का, एहसान मानो उन मशायख का, एहसान मानो अपने उन हजरात का जो तुम्हें शिर्क से आगाह करते हैं, बिदात को खोल खोल बयान करते हैं ताकि तुम जहन्नम में ना जाओ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जाओ तो रोशन चेहरा लेके जाओ, तुम बदकार ना हो, तुम बेहया ना हो, तुम किताबो सुन्नत के मुनकिर ना हो, इसलिए वो तुम्हें खुल्लम खुल्ला दावत देते हैं। वरना ये किसी के बाप का दीन नहीं है, ये मेराज रब्बानी के बाप का दीन नहीं है। क्या आप समझते हैं कि आपकी जमात या फलानी जमात के मौलवी अल्लाह से डरते हैं बस, और कोई नहीं डरता है? अगर सऊदी अरब ने पाबंदी लगाई तो आप अपने किताबों को टटोलिए, कहां कुफ्र है, कहां शिर्क है, ना कि आप गालियां दीजिए, आप कुफ्र के फतवे लगाइए। अरे ये रंडीबाजी या गाने बजाने या मौसम रियाद या रियाद सीजन या जद्दा सीजन, ये कोई नया है क्या? गाने बजाने सऊदी अरब में नए हैं? आज तुमको ये नजर आए क्यों? इसलिए कि उसने तुम्हारे दुम पे पांव रख दिया तो तुमने पलट कर बजाए इसके कि अपनी इस्लाह करो। और जहां तक गाने बजाने, सऊदी अरब के उलमा मशायख 24 घंटे जाओ नेट के ऊपर देखो, गाने बजाने रक्स सरूद सब का ताल्लुक अल्हम्दुलिल्लाह हराम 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 मिंबर से कहते हैं, हम भी कहते हैं, उलमा सब कहते हैं, जो हराम है वो हराम है, है? और क्या कहेंगे? अब जाके नट्टी पकड़े, टेटवा पकड़े किसी का, तो पकड़िए आप भी अपने मुल्कों के अंदर वजीरों को, मिनिस्टरों को, जहां सिर्फ नाच ही गाने नहीं होते, शराब के अड्डे भी खोले जाते हैं, जनाकारियां भी खुल्लम खुल्ला लाइसेंस से होती हैं। किस चीज की तबलीग आप करते हैं? तौहीद तो है ही नहीं, तौहीद की तबलीग नहीं होती, सूफियाना तबलीग होती है, जिक्र तस्बीह ले लेकर के सिर्फ तस्बीहां हिलाते हैं, बातें भी करते हैं तस्बीह भी हिलाते हैं। खैर वो सब होगा उनको। अजीजाने गिरामी, मैं आपको, अपने सामईन को, पूरी दुनिया को, जहां तक मेरी आवाज जाती है, याद रखो किल्लत व कसरत कभी हक का मेयार बोलो नहीं होते, किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह के फैसले हक का मेयार होते हैं। ला यजरिमन्नकुम शनान कौमिन अला अल्ला तअदिलू इअदिलू, किसी भी कौम की दुश्मनी तुम्हें इस बात पर ना उभारे कि तुम इंसाफ ना करो, इंसाफ करो भले वो तुम्हारा दुश्मन ही क्यों ना हो, यह अल्लाह का पैगाम है, यह अल्लाह का हुक्म है। तुम्हें अगर किसी चीज से दुश्मनी होगी, और अगर अहले कलमा से दुश्मनी हो, मुआहिदीन से दुश्मनी हो, किताबो सुन्नत के ऊपर अमल करने वाले मुल्कों से दुश्मनी हो, लोगों से दुश्मनी हो, तो मैं नहीं समझता तुम जैसा बदबख्त कोई हो सकता है। तुम्हें न कलमे से मोहब्बत, न कलमा पढ़ने वाले से मोहब्बत, न कलमे की तरफ दावत देने वाले से मोहब्बत, यह झूठ है, यह मकर है, यह अय्यारियत है, यह कुर्ते पजामे, यह सिर्फ दिखावा है, अंदर कुफ्र भरा हुआ है, जुबा पे अमन के नगमे हैं, दिल जहन्नम है। इसलिए अपने दिलों को पाक करो, अपने ईमान को पाक करो शिर्क की आलूदगियों से, कुफ्र की आलूदगियों से, अपने अमाल को पाक करो बिदात की जो है आलूदगियों और गंदगियों से, तासुब ना करो। कोई जमात तुम्हें किसी जन्नत में नहीं ले जा सकती, ना कोई नाम अब्दुल्ला अब्दुल रहमान अब्दुल अजीज, ना कोई नाम तुम्हें जन्नत में ले जा सकता है। तुम्हारा ईमान, तुम्हारा अकीदा तुम्हें जन्नत में ले जाएगा, ना कोई मौलवी ले जाएगा, ना कोई मुफ्ती, ना कोई दारुल उलूम, ना कोई जामिया, ना कोई मरकज, ना कोई तरकज, कोई भी नहीं ले जाएगा, ना कोई मुल्क ले जाएगा। इसलिए खुल्लम खुल्ला मौत और जिंदगी बहुत ये अल्लाह ने आजमाइश के लिए दी है, और किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह को तुम्हारे लिए हक का रास्ता बनाया, इसलिए इस रास्ते के ऊपर गामजन हो रहा। और सबसे पहले तौहीद, सबसे पहले क्या है? तौहीद। इसी से फर्क होगा इंसान इंसान के दरमियान। जो तौहीद परस्त नहीं है, अल्लाह ने उनके बारे में फैसला कर दिया, उलाइका कल अनआमी बलहुम अदल, ये जानवर हैं बल्कि जानवरों से भी बदतर है। जानवर भी मुशरिक नहीं होता, जानवर भी मुशरिक बोलो, बल्कि खुद उसी की पूजा की करते हैं बहुत सारे लोग। लाख खिलाओ लाख पिलाओ, कभी वो तुम्हें सजदा, कभी तुम्हारे बारे में वो बदअकीदगी नहीं रखेगा, ये जानवरों से भी बदतर है। इसलिए मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों और भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और तुमको, हमें और आपको इसी तौहीद को कायम करने के लिए पैदा फरमाया, वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने इंसानों और जिन्नातों को सिर्फ अपनी तौहीद उलूहियत के लिए, इबादत के लिए पैदा फरमाया। यही तौहीद इबादत भी कि तमाम, क्या है यह तौहीद इबादत? तमाम इबादतों में अल्लाह को यक्का और तन्हा अकेला मानना कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक, यही है कोई भी माबूद
कोई इबादत सिर्फ सजदा और रुकू नहीं है, इबादत के अंदर बड़ी लंबी नजर है, नियाज है, इस्तिमदाद है, मदद है, ये सब इबादत है अल्लाह ताला से। इसकी इसका वक्त नहीं है लेकिन मैं आपको उसकी तफसीलात बताऊं। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला को बेमिसल और बेनजीर हर चीज में अपनी उसकी इबादत में अकेला और एकता मानना, तनहा मानना, यही तौहीद इबादत है, यही है ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब। अल्लाह के सिवा कोई भी सच्चा माबूद नहीं, बरहक माबूद नहीं, सारे माबूद झूठे हैं, सच्चा सिर्फ एक ही माबूद है और वो कौन है? अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल है। ये अफसोस है कि इस कलमे को बेचारे पढ़ते हैं लोग हजार हजार दफा, दस दस हजार, इनको समझ नहीं आती। कब्र पे भी सजदे कर रहे हैं, अपने बुजुर्गों को जिंदा भी मान रहे हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को का भी गैब मान रहे हैं, पता नहीं अल्लाह के साथ शरीक भी कर रहे हैं और ला इलाहा इल्लल्लाह भी पढ़ रहे हैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून, बहुत सारे लोग हैं जो अल्लाह पे ईमान लाते हैं लेकिन वो मुशरिक हैं। लेकिन वो कैसे मुशरिक हैं? हिब्रुल उम्मा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचेरे भाई अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला ने, वो इस आयत करीमा की तफसीर में लिखते हैं कि लोग अल्लाह को खालिक मानते हैं, राजिक मानते हैं, मालिक मानते हैं, हाकिम मानते हैं, अल्लाह ताला के बारे में ये सब मानते हैं लेकिन उसके बाद भी वो शिर्क करते हैं, उसके बाद भी वो शिर्क करते हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि ईमान तो लाते हैं लेकिन उसके बावजूद भी वो क्या हैं? मुशरिक हैं। अल्लाह हमें ऐसे शिर्क से और ऐसे ईमान से महफूज रखे जिससे पता चला कि असल ईमान क्या है। असल ईमान तौहीद उलूहियत है, तौहीद इबादत है, क्योंकि ये ईमान हाकिम है, मालिक है, खालिक है, राजिक है, ये तो कुफारे मक्का भी माना करते थे। तो अलगरस सबसे पहला सबब तौहीद, अव्वल और पहली दावत, इसलिए कि हमारी गर्ज़ो गायत पैदाइश की क्या है? तौहीद उलूहियत को अपने अंदर सुमोना और उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को ढालना, और तौहीद का माना और मफहूम मैंने आपको बता दिया इसका यह। और ये भी सुने, तौहीद की दो बुनियादी, दो इस कलमे तौहीद में दो बुनियादी बुनियाद हैं, रुकन हैं, सुतून हैं। एक है ला इलाहा, ला इलाहा नेगेटिव है, मनफी, और दूसरा रुकन है इल्लल्लाह। पहला रुकन ला इलाहा का मतलब माना क्या है? नहीं है कोई माबूद बरहक, नहीं है कोई माबूद, नहीं है कोई। ला इलाह, ला माने नहीं, इलाह माने बोलो, समझो नहीं तो गुमराह हो जाओगे, ये लंबे लंबे कुर्ते जुब्बे तुम्हें गुमराह कर देंगे। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लोगों, अल्लाह के लिए अल्लाह से डरो, तकवा हकीकी इख्तियार करो। सबसे बड़ा तकवा तौहीद बिल्लाह है। नमाज नहीं, रोजा नहीं, हज नहीं। बाद लोग कहते हैं कि रब्बानी ने नमाज रोजा माफ करवा दिया, खलास, कहता नमाज ना पढ़ो, बस तौहीद तौहीद। अरे लानत हो जाहिलों पर, ऐसे इत्तेहाम लगाने वालों पर अल्लाह की लानत हो, या अल्लाह उन्हें हिदायत दे, झूठ बोलते। लेकिन जो बाप है उसे बाप का दर्जा दो, उसे बेटे का दर्जा, जो बेटा है उसे बेटे का दर्जा। बीवी को मां ना बनाओ और ना मां को बीवी समझो, यह कहने का मतलब है, यह जुल्म है। वज़ऊ शय फी गैर महलिही, किसी भी चीज को उसकी गैर जगह में रखना यह जुल्म है। यह माइक मुंह के सामने होना चाहिए, इस माइक को आप पैर के नीचे रख दो तो यह जुल्म होगा माइक के साथ। बात समझ में आई कि नहीं? तो अजीजा ने गया में जुल्म नहीं करना चाहिए, इसीलिए इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, जिसका जो हक है तुमने वो हक छीन के गैरुल्लाह को दिया, इसीलिए जुल्म करार पाया, ये इसी को शिर्क कहते हैं। ये अल्लाह का हक है कि अल्लाह के साथ जुल्म ना किया जाए, अल्लाह के साथ किसी को साझीदार और शरीक ना बनाया जाए, तुमने दूसरों को समझ लिया, खलास, ये जुल्म, इसीलिए जालिम। तो अजीजा ने गिरानी, ये समझो ला इलाहा नेगेटिव मनफी है, नहीं है कोई बात, इसका इनकार करो। जब तक इनकार नहीं करोगे तब तक तुम मोमिन हो सकते? बोलो, हमारे इस्लाम की बुनियाद ही इनकार पे। इनकार हौज है, हौज में कुत्ता गिर गया, मर गया, रात पानी नापाक हो गया। कुआं है, कुत्ता गिर गया, पानी नापाक हो गया, मर गया। रात भर लोग जो है
पानी निकालते रहे। सुबह हुई तो फिर नया पानी उसमें भरा। मौलवी साहब के पास गया, मौलवी साहब थक गया पूरा गांव पानी निकालते, अब नया पानी डाले हैं, चलो देख लो पाका कि नहीं। मौलवी साहब आए, देखा हाँ पानी तो निकाला लेकिन कुत्ता तो उसी में पड़ा हुआ है। कहा भैया कुत्ता? अरे बोले पानी आपने कहा था निकालने के लिए तो पानी निकाल दिया, कुत्ता तो आपने नहीं कहा था निकालने के लिए। नहीं समझ आई? नहीं समझ आई? इसलिए हमने कुत्ता नहीं निकाला, पानी निकाल दिया। आप नमाज पढ़े जा रहे हैं, दे नमाज, दे रोजा, दे जकात, दे हज, दे सदका, दे खैरात, दे तबलीग, दे चिल्ला, दे चिल्ली, दे घर, दे महल्ला, इधर से उधर, अमेरिका से, ईरान से, तुरान से, सऊदी अरब में भी पहुंच गए, जहां पहले से दावत और तबलीग का पूरा नेटवर्क अल्हम्दुलिल्लाह, यहां भी तबलीग। किसको तबलीग करो भाई, क्या है ये? शिर्क फैला रहे हो, कुछ नहीं काम आएगा। जैसे वो पानी निकालना, वो मेहनत कहते ना, मेहनत करो, मेहनत तो मेहनत करते रहो, लेकिन कुत्ता नहीं निकालोगे तो पानी पाक हो सकता? ऐसे ये शिर्क कुत्ता है, कुत्ता बल्कि कुत्ते से भी बदतरीन है, खिंजीर से भी बदतरीन। समझ में बात आई? अकलमंदों के लिए समझना, बहुत सारी बातें, बहुत लंबी चौड़ी नहीं, समझाने के लिए बहुत सारी बातें, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह का ये मकसद समझो जो तुमसे जुबानों पे कहलवाया जा रहा है। हैदराबाद में, इंडिया के, भारत के अंदर एक बहुत बड़ा लीडर था हैदराबाद का, ईद और बकरीद में पहली सफ में होता था, पहली सफ में, इमाम के बिल्कुल पीछे, एंटी रामाराव मर गए, बहुत बड़ा एक्टर, फिल्मी स्टार, बहुत बड़ा, पहली सफ में इमाम के पीछे ईद और बकरीद में होता, टोपी लगा नमाज पढ़ता था। आप क्या कहेंगे उसके बाद, बोलो तो सबसे बड़ा मोमिन माना जाए, इमाम के पीछे रहता था, ऐसा ईमान, नमाज पढ़ो, रोजा, लेकिन अगर शिर्क बिल्ला है तो वो सब काबिले कबूल, कोई फायदा नहीं, याद रखो कोई फायदा नहीं। मेरे भाइयों याद रखो, मैं गारंटी और जमानत देता हूं, तो कोई फायदा नहीं, कोई लाख कहे लेकिन अगर शिर्क है। और बाद लोग कहते हैं जी कहां शिर्क है, कहां बिदअत है, आप पढ़ोगे भैया पढ़ो, पहले तौहीद को समझो तब तो आपकी समझ में आएगा। आपको पता ही नहीं है माल्टा कैसा होता है, सेब कैसा होता है, अमरूद ही को सेब कह रहे हो आप, आम ही को इमली कह के बैठे हुए हो, आपको पता ही इमली क्या होती है और आम क्या होता है? पहले देखो, देखोगे जभी तो पता चलेगा कि ये इमली है और ये, आपको पता ही नहीं आम का क्या है, सिर्फ इमली लेके घूम रहे भैया, ये आम है, ये आम है, ये आम, इमली आम नहीं होती। इसलिए तौहीद शिर्क नहीं है, ना शिर्क तौहीद है, अल्लाह से तौबा करो। और एक सबब तो यह है, और बहरहाल दूसरा सब, तमाम अंबिया, तमाम रसुल जो भेजे गए इसी तौहीद की दावत के लिए भेजे गए। वमा अरसलना बिर्रूहिन इल्ला नूही इलैही, हमने जितने भी रसूल भेजे सबको यही बात की, हमने उनको वही की, क्या कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत, तौहीद उलूहियत है, यही सबब। कुरान करीम अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल फरमाया अपने बंदों की हिदायत के लिए, तो कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया कि अलिफ लाम रा, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, अलिफ लाम रा, किताब उहकिमत आयातुहु थुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर, ये किताब है जो उतारी गई है किसकी तरफ से, जिसके अंदर पूरी तफसीलात हैं, मिन हकीमिन खबीर, हिकमत वाले और बाखबर माबूद की तरफ से उतारी गई है। इसमें क्या लिखा है, अल्लाह फरमाता है अल्ला ताबुदु इल्लल्लाह, ये कुरान, ये आसमानी किताबें इसीलिए उतारी गई, अल्ला ताबुदु इल्लल्लाह, कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करो। कुरान का नुजूल भी इसी मकसद के तहत हुआ है कि अल्लाह की इबादत, तौहीद सबसे पहले। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 बरस तक
मक्के की जिंदगी में दावत दी, नमाज की दी, रोजे की दी, हज की दी, जकात की दी और किसी खैर की दी ना, सिर्फ और सिर्फ किसकी दी? तौहीद। कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, बस तुफ्लिहू, ला इलाहा इल्लल्लाह कह लो, कामयाब हो। 13 बरस तक आपने मार खाए, आपके सहाबा मार खाए, ताइफ में आपको लहूलुहान किया गया, बेहोश हुई, 3 साल तक बायकॉट शेबे अबी तालिब के अंदर भूख और प्यास की गर्म शिद्दत को आपने बर्दाश्त किया सिर्फ तौहीद के लिए। किसके लिए? जिसको तुमने हमने आज बिल्कुल हलवा समझा हुआ, कुछ समझते नहीं, दाढ़ी देख रहे हैं, टोपी देख रहे हैं, पगड़ी अमामा देख रहे हैं, ऐसे शक्लो सूरत में तो बहुत सारे तुमको बहरूपिये दिखाई देंगे मोहतरम, सब मुसलमान, सब मोमिन है, अल्लाह रसूल का नाम लेना सब मोमिन है, वाह रे वाह। आप ये मेयार नहीं है, मेयार किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह के मुताबिक आपका ईमान और अकीदा होना चाहिए, वरना दावे तो 73 फिरके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए होंगे, कुल्लुहा फिन्नार, सब जहन्नमी होंगे, इल्ला वाहिदा, सिर्फ एक के, कालू माहिया, सहाबा ने कहा वो फिरका कौन सा, काला मा अना अलैहि वसहाबी अल्यौमा, आज मैं जिस पर हूं और मेरे सहाबा हैं, आज जिस दिन आप फरमा रहे थे उस दिन के बारे में, आज मैं जिस अकीदे, जिस मनहज, जिस दीन पर हूं, कयामत तक जो लोग आएंगे वही लोग जन्नती होंगे, बाकी सब जहन्नमी। हमारा, हमारे बाप का न की जन्नत है न जहन्नम है, न किसी के बाप की जन्नत और जहन्नम है। हम तो आपको इसलिए बता रहे हैं, आगाह हो जाओ, तहकीक करो, मैं इसी हाल में रहता हूं, इसी शहर में तुम्हारे दरमियान हर हफ्ते आता हूं, अगर गलत है गरेबान पकड़ लो। हम ये नहीं कहेंगे हमें मोबाइलों पे फलाने पे मुंह नहीं, गरेबान पकड़ो इसी शहर, इसी मुल्क के अंदर, कि तुमने झूठ कहा, फलानी जमात सच्ची, फलानी झूठी, फलानी वो, फलाना का अकीदा ऐसा नहीं, फलाना का, अगर मैंने झूठ कहा, मेरा गिरेबान हाजिर है आपके लिए, पकड़ो, पूछो, धमकी ना दो, कत्ल कर देंगे, धमकियां आ रही हैं, मार डालेंगे, आ जा इंडिया, आ जा, तेरे को ये कर देंगे, तेरा क्या करोगे तुम, क्या करोगे, मार डालोगे, एक जान है, या तो अल्लाह ले या तो मुल्ला ले, क्या करोगे? यही मुशरिक का और बिदती की यही अलामत होती है कि बस मारो, काटो, पीटो, गिराओ, तोड़ो, फोड़ो। दलाइल और बराहीन के सामने जब बिलबिलाते हैं तो ही नमरूद वाला अंसुरु हर्रकू वंसुरु वाले थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब तौहीद की दावत पेश की थी तो क्या कहा था? उस वक्त के बादशाह ने अपने आप को खुदा कहने वाला, जिसके हाथ में हथियार थे, सब कुछ था, कहा पकड़ो, गिरफ्तार करवा लिया, बंधवा दिया मंजनीक में, चलो माबूदों की अपनी मदद करो, ये माबूद भी हैं जो दूसरों की मदद के मुताज हैं, हम भी कहते हैं तुम भी अपने बाबा पीर मुर्शिद आयत बैत कबर वाले ऊपर वाले नीचे वाले जो तुम्हारे हैं, जिनको तुम परस्तिश करते हो, मुश्किल गुशा समझते हो, हाजत रवा समझते हो, जिनके लिए तुम जान माल सदका खैरात सब कुछ करते हो, जाके मजारों की मुजावरी करते हो, उनको हाजत रवा समझते हो, फैजान हासिल करते हो, उनसे इल्म हासिल करते हो, जाओ उनके मजारों पर जाओ, कहो कि आपके लिए एक शख्स है, ऐसे लोग हैं जो आपके खिलाफ बोलते हैं, उनका बेड़ा गर्क कर दो, उनको मरवा डालो, उनको खत्म कर दो, जाओ कहो, वो मेरा जो जूता है ना पलट दूं तो वो उसको भी पलटने की, सीधी करने की ताकत बोलो नहीं रखते। दातागंज हजवेरी शादी किए हुए थे, जिंदगी गुजर गई, कोई औलाद पैदा, तारीख पढ़ लो, वो नाच भंगड़े इनको नजर नहीं आते, वहां जाके तबलीग करो, पता चलेगा कि मुंह में कितने दांत हैं। नहीं समझ आई? ये बेचारे यहां सऊदी अरब में तबलीग हो रही, यहां कौन सी तबलीग हो रही भाई? अल्लाह हिदायत अता फरमाए, बोलो आमीन, जोर से बोलो आमीन, तबके क्यों बोल रहे? हां दुआ करो, हिदायत की दुआ करो बेचारों के लिए, हम उन्हें जन्नत की तरफ बुला रहे हैं, शिर्क और बिदात और खुराफात से तौबा कर, अल्लाह और उसके रसूल के सुन्नत और किताबुल्लाह की तरफ बुला रहे हैं। कोई नहीं तुम्हारा कुछ बाल भी बेका कर सकता जब तक अल्लाह ऊपर वाला मौजूद है, समझ में बात आई? उससे मांगो, शिर्क ना करो, ना मौलवी तुम्हें, हम तुम्हें जन्नत में ले जा सकते हैं, कोई भी जन्नत में नहीं ले जा सकता है, जन्नत में तुम्हारा ईमान और उसके बाद अमाल हैं, वो भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के मुताबिक हुए तो, वरना ये नमाजें भी अगर सुन्नत के तरीके के मुताबिक नहीं है
तो तुम्हारी जो मनमानी नमाज है ना, तुम्हारे मुंह पे मार दी जाएंगी। जाओ खेलो गिल्ली डंडा मौलवियों के हाथों, ये फलानी नमाज है, ये सुन्नी नमाज है, ये शाफई नमाज है, ये हम्बली नमाज है, ये मालिकी नमाज है। खेलो हुरदंगा खेलो यही दुनिया के अंदर, मरोगे कोई ना कोई नहीं काम आएगा, याद रखो कोई नहीं काम, कोई नमाज नहीं काम आएगी, नमाज काम आएगी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी दावत हम देते हैं। ये दुनिया चंद दिन की है, मिट जाएगी, खत्म हो जाएगी, फना हो जाएगी, हम भी तुम भी कोई भी नहीं रहेगा। सुधरो ईमान और अकीदा सुधारो। कोई अबलीगी, कोई तबलीगी, कोई फलानी, कोई सलफी, कोई खलफी, कोई सुन्नी, कोई वहाबी, कोई किसी के नाम रख लेने से कोई जन्नत, बोलो ये तो पहचान है बस। जैसे आपका नाम अब्दुल्रहमान, अब्दुलरहमान है, अब्दुल्ला है, अब्दुल महसिन, अब्दुल अजीज है, आप अब्दुल कादिर है, अब्दुल फलाम है, अहमद है, मोहम्मद है, पहचान के लिए बस। वरना असल बेटा तो अपने बाप का वही है जो अपने बाप की तरफ मंसूब, दूसरे का नाम रख करके दूसरे के बाप की तरफ मंसूब कर दो तो वो उसका बेटा हो जाएगा। अभी मेरा बेटा क्या, अगर मैं कहूं कि फजल साहब का बेटा है, मैं फजल साहब, तो फजल साहब का बेटा हो जाएगा वो? हलाली तो नहीं होगा, हरामी होगा, इसी पे कयास कर लो। निस्बत करने से कुछ नहीं होता होता, आपका ईमान आपका अमल कुरान और सुन्नत के मुताबिक हो। पढ़ो जैसे मैकेनिक बने हो, जैसे बहुत सारे फन सीख सीख के बैठे हो ना, और हुनर और यहां आए हो कमाने के लिए, ऐसे दीन को सीखो जन्नत हासिल करनी है तो पढ़ो कुरान को तर्जमे के साथ, पढ़ो हदीस को पढ़ो। ये लाल पीली किताबें जहन्नमियों वाली, जहन्नमों वाली ना पढ़ो, जिसके अंदर एक बाबा, क्या मैं बताऊं यार, छोड़ो मैं समझ में नहीं आती हैं। हजरत थे मसर से आए मदीना मुनव्वरा और कहा या रसूल अल्लाह, पहले मेरी रूह आती थी आपकी चौखट को चूमने के लिए। ये बाबा हैं, ये वली अल्लाह हैं, इनका नाम सैयद रफाई है, बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, 555 हिजरी के हैं, बहुत पुराने हैं, 555 हिजरी के। हजरत मौलाना जकरिया साहब अपनी किताब फजाइल दरूद में या फजाइल हज में लिखते हैं कि हजरत आए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के पास कहने लगे, पहले मेरी रूह आती थी आपके चौखट को बोसा लेने के लिए। या रसूल अल्लाह, आज मैं खुद हाजिर हुआ हूं, दस्ते मुबारक निकालिए ताकि मैं उसे बोसा दूं। कब्र फटी, अल्लाह के नबी सिर्फ सुने ही नहीं, जानते भी थे ये कौन है क्या है। कब्र फटी, हाथ निकला, 55 या 50 हजार लोगों ने देखा और हजरत ने बोसा दिया। हमने कहा 50 हजार तो बड़ी दूर की बात रही, कितने देर तक वो हाथ ना हुआ मनारा हो गया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, ये गुस्ताखी। अमा 500 आदमी कब्र रसूल के पास खड़े हो जाए तो उसके पीछे वाले को नजर ही नहीं आएगा, कुछ आएगा जाए कि 50 हजार लंबी चौड़ी वो है भैया, इतनी गप्पे और लिखा हुआ है, और लोग अमन्ना सदकना कहते हैं, उसके बावजूद भी ये सबसे बड़े मुहद्दिस हैं, सबसे बड़े सब हैं, और उसके बावजूद भी हमारे मौलवी बने बनाए ये मुदाफा कर रहे हैं कि नहीं नहीं, ये तो बहुत हक वाली जमात है, तकवा वाली जमात है, रसूल वाली जमात है, फलाने वाली जमात है, फलाने वाली जमात है, जन्नती जमात, सब कुछ। हमने कहा यार अगर यही जन्नत पाना है तो भैया इसी इस्लाम को अपना लो, हैं यही इस्लाम अपना लो, ये कुरान और सुन्नत के खिलाफ वाला इस्लाम। अल्लाह के नबी सहाबा के लिए लड़ाई हो, वहीं सब कुछ हो, हजरते दो दो बेटियों के दामाद बलवाइयों ने शहीद कर दिया मस्जिद नबी के बगल में, अल्लाह के नबी तो ना निकले, आपका दस्ते मुबारक तो ना निकला, आप तो आवाज नहीं करते ना सुने आप, ये पिद्दी क्या पिद्दी के शोर में क्या बताऊं यार। इसलिए आपसे अल्लाह के लिए दरखास्त है, मैं बाजार लंबी नहीं करूंगा बात, सुधरो कुरान और सुन्नत की तरफ आओ, इन बहलोलों की तरफ ना जाओ, शिरकियात और बिदात और बातिल मोतकदात, तबलीग के नाम पर, दावत के नाम पर, कुरान के नाम पर, हदीस के नाम पर, दाढ़ी के नाम पर, जुब्बा के नाम पर, भोले भाले लोगों के नाम पर, मेहनत के नाम पर, चिल्ला के नाम पर, चिल्ली के नाम पर, समझो जरा हकीकत को। आज बहुत फितने हैं, इस फितनों में अपने दीन और ईमान को बचाओ, वही बच सकता है इन फितनों से जिसके हाथ में, एक हाथ में रब का कुरान होगा और दूसरे में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, बाकी तो जहन्नम में जाएंगे। अल्लाह हम सबको हिदायत अता फरमाए, हिदायत पे कायम दायम रखे। अल्लाहुम्मा अरिनल हक हक्कन वरज़ुक्ना इत्तिबाअहु
وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اے بار الہ ہمیں حق کو حق دکھلا اور اس کی اتباع کی توفیق عطا فرما اور جھوٹ کو باطل کو اللہ باطل دکھلا اور اس سے بچنے کی ہمیں توفیق عطا فرما ہمیں ہمارے آل اولاد ہمارے عزہ قارب دوست احباب بھائی بہن سب کو اللہ تبارک تعالیٰ شرک اور خرافات سے محفوظ رکھے حرام سے محفوظ رکھے ناچ گانے باجے رنڈی طوائفوں سے محفوظ رکھے شراب اور جملہ محرمات سے منکرات سے اللہ محفوظ رکھے اور ہم سب کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت کلمہ توحید کی محبت کلمے کی دعوت دینے والوں کی محبت کلمہ پڑھنے والوں سے محبت اور کلمے کے اندر جو خوبیاں ہیں ان کے اوپر عمل کرنے والوں تقاضے جو ہیں پورے کرنے والوں سے محبت اللہ ہم کو توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد قال تعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى اعلى واولى وجل واتم واتم والله يعلم ما تصنعون الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه اللهم اكبر الله اكبر لا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفلا ينظرون إلى الجبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله سمع الله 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله سمع الله
الله الله الله الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.